आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे, गोलियां चल रही हैं, आवाजें आ रही हैं, भाग रहे हैं लोग। एक बार फिर से पूरा वीडियो देखिए और बैकग्राउंड में देखिएगा, गोलियां चल रही हैं, लोगों को इकट्ठा किया गया है, गोलियां मारी जा रही हैं, आवाजें आ रही हैं और कुछ लोग भाग रहे हैं वहां दहशत से। ये आदमी अनजान था, इसको पता नहीं था नीचे क्या हो रहा है। ये देखिए, लोगों को एक जगह पर इकट्ठा किया गया है और ये दूसरी तरफ आप देखेंगे कुछ लोग भाग रहे हैं। ये देखिए, गोलियों की आवाज है, एक आदमी गिर गया और लोग भाग रहे हैं। ये 22 अप्रैल की तस्वीरें हैं, वीडियो है जिसमें इस टूरिस्ट के कैमरे से सब कुछ दिख रहा है। अरविंद ओझा हमारे सहयोगी इस खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अरविंद, ये आदमी तो अनजान था, ये हु हा कर रहा है, लेकिन पीछे सब कुछ दिख रहा है। जो खबर आई थी कि लोगों को एक अलग किया गया और उसके बाद से पूछा गया, और वहीं दूसरी तरफ लोग भागते हुए भी दिख रहे हैं पूरा बैकग्राउंड में। देखिए, इस वीडियो में अगर आप देखेंगे तो दो लोगों को गोली लगते हुए भी दिखाई दे रहा है अंजना। ये जो जगह है, इस जगह पर मैं खुद पहुंचा था और मैंने ऐसे एक ग्राउंड रिपोर्ट की थी। ये जो स्लाइड है, इस स्लाइड से जो शख्स है वो मौज मस्ती करता दिख रहा है, जबकि इसके पीछे अगर आप देखेंगे तो एक शख्स दौड़ता हुआ जा रहा है और उसको गोली लगती है। बैक साइड में आप देखेंगे पीछे की तरफ जब ये स्लाइड करके लास्ट में पहुंचता है, वहां पर व्हाइट शर्ट में एक शख्स है जो गोली लगी है, जिसे वो गिरा हुआ है। वो एंट्री पॉइंट था, सबसे पहले वहीं से गोली चलने की शुरुआत हुई थी, वहीं से आतंकी दाखिल हुए थे। वहां एक छोटा सा स्पेस है जिसके जरिए फॉरेस्ट एरिया से जंगल में जो पार्क है उसमें एंट्री हो सकती है। अरविंद, एक सेकंड आपको रोक रही हूँ, एक सेकंड रुक रही हूँ, एक बार पूरा वीडियो दिखाते हैं। आप धीरे से देखिए, ये आदमी शूट कर रहा है, सेल्फी कैमरा लगा हुआ है सामने। अभी ये अनजान है, ये ठीक उसी मेडो के सामने आ रहा है जहां पे बीच में आप देख रहे हैं लोग हैं। यहाँ पर आप अगर हम इसको पॉज कर सकेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कहाँ पर पॉज करना है। ये देखिए, यहाँ पर इकट्ठा लोग आपको पीछे दिखाई देंगे। ये देखिए, एक जगह पर इकट्ठा है, गोलियां भी चल रही हैं, गोलियां मारी जा रही हैं और ये देखिए, ये लोग भाग रहे हैं। एक आदमी वहां गिर जाता है। बिल्कुल एंड में जाके थोड़ा सा इसका एक्सप्रेशन चेंज होता है, ऐसा लगता है कोई चिल्ला के उसको बता रहा है यहाँ पर क्या घटना घट रही है। एक बार फिर से सुनिए। यहाँ पर अगर आप देखिएगा, पीछे लोग भाग रहे हैं, अपनी जान बचा के। एक आदमी वहाँ गिरता है, वहाँ पर इकट्ठा करके मारा जा रहा है। क्या कर रहा है इसको थोड़ा और धीरे धीरे जैसे ही हम आपको दिखाएंगे तो आप समझ पाएंगे कि क्या हो रहा है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। पैर लंबा करो।